अगर आप इस पेज पर पहली दफ़ा आ रहे हैं तो इसको फॉलो करना मत भूलें, ताकि इस पेज पर हर आने वाली नई वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। आज का हमारा टॉपिक है साउंड ऑफ क्यू। क्यू की काफ की आवाज़। क्यू एक ही आवाज़ देता है, वो है काफ की, और इसका जो डिक्शनरी में सिंबॉलिकल रिप्रेजेंटेशन होती है वो के होती है। छोटा के के तौर पे इसको लिखा हुआ होता है। इसकी एग्जांपल्स को देखते हैं। कोट, क्वेश्चन, क्विट, क्वीन। इन तमाम एग्जांपल्स में क्यू जो है वो काफ की आवाज़ दे रहा है, और इसका जो डिक्शनरी में सिंबल आ रहा है वो छोटा के है। इसको मैंने अंडरलाइन किया हुआ है। इसके अलावा और भी कॉन्सोनेंट्स ऐसे हैं जो काफ की आवाज़ देते हैं, तो उनके लिए जो सिंबल आता है वो भी के आता है। ये कोई अजीब चीज़ नहीं है। इस तरह के कई कॉन्सोनेंट्स जो हैं वो एक ही तरह की आवाज़ देते हैं। जिस तरह के क्यू काफ की आवाज़ देता है तो इसके लिए डिक्शनरी में जो सिंबल आता है वो के आता है। सी काफ की आवाज़ देता है तो उसके लिए भी जो है वो के आता है। इस तरह और भी कॉन्सोनेंट्स हैं जो काफ की जब आवाज़ देते हैं तो उनके लिए जो डिक्शनरी में सिंबल आता है वो छोटा के ही आता है।